અમદાવાદના ભારતીય પ્લમ્બિંગ કોન્ફરન્સ કોન્ફરન્સનું ઉદઘાટન ગુજરાતના માનનીય મુખ્યમંત્રી શ્રી ભૂપેન્દ્રભાઈ પટેલ દ્વારા એકવીસમી ડિસેમ્બરના રોજ અમદાવાદમાં વાય એમસીએ ઇન્ટરનેશનલ સેન્ટર ખાતે કરવામાં આવ્યું હતું માનનીય રાજ્યમંત્રી શ્રી જગદીશ વિશ્વકર્મા અને ડોક્ટર વિમલ પટેલ ડાયરેક્ટર એચ સીપી ડિઝાઇન પ્લાનિંગ એન્ડ મેનેજમેન્ટ જેઓ સેન્ટ્રા વિસ્ટા જેવા આઇકોનિક પ્રોજેક્ટ્સ ડિઝાઇન કરવા માટે જાણીતા છે તે ઉદ્ઘાટન સત્રમાં મુખ્ય વક્તા હતા એવા અશિન લેમાસિઆચ છે દરેક દરેક કેવી રીતે સંખ્યા એ બધામાં આપણને ઉપયોગ તો એના માટે શું કરી શકાય આપણને ઘણી વખતે કેવું છે કે ભાઈ કુદરતી જે વસ્તુ મળે છે એ વસ્તુ ઉપર મળતું હોય તો એમાં ક્યાં કરકસર કરવી પણ ક્યારે એવો વિચાર નથી આવ્યો કે ભાઈ ઘણા બધા આની અંદર વડીલો પણ બેઠા છે કદાચ की दस पैसा तो ये दस पैसा कदा घर आज ये दस रूपया बोटल लोटल बे घूटा मरी टूकी आगे जता दस रूपया थी गया मगज में ना दस रुपया थी गया पहाड़ी ए मगज में नहीं મામીને દરેકનો આ જે પ્રસાદની જેમ પાણી બાપ એવું કે પ્રસાદની જેમ એટલે પાણીનો બગાડ તો ન થવો જોઈએ એટલું મગજમાં કોઈ એસિડેટ હોય ઘણો બળવાન કામ આપણે કરી સકીએ એટલે પાણીનો બગાડ ન કરવામાં આપણે શું શું કરી શકાય કેવી રીતે આગળ વધી શકાય એનો વિચાર તમે બધા વર્લ્ડ વોટર ડે 9.22 ક્લીન વોટર ડે કા આપ લોગ 22 માર્ચ કો सेलिब्रेट कर रहे हैं मगर मुझे ठीक से याद है काफी लोग यहाँ सीनियर्स भी हैं। साथ तीस साल पहले गांव में या कहीं जगह पे सेव वाटर के बैनर्स होर्डिंग्स नहीं लगते थे। उसका रीजन यह है कि रूलर के अंदर सबको पानी की वैल्यू हमसे ज्यादा अच्छे से पता अगर आज वाटर जो वेस्ट हो रहा है तो सिस्टमेटिक नहीं है जरूर से वहां पे सिस्टमेटिक प्लम्बिंग नहीं था मगर उतना वाटर भी वेस्ट नहीं होता था सबसे ज्यादा वेस्ट वाटर अगर हो रहा है तो अर्बन एरियाज के अंदर और शायद आपको पता था एक बात बताना चाहूंगा कि ग्लोबल इंडेक्स जो बता रहा है सबसे ज्यादा वाटर जो तो डेवलप कंट्रीज और अर्बन ईसा के अंदर ही सबसे ज्यादा वॉटर हम क्यों हो? दुनिया की अठारह प्रतिशत आबादी हमारे भारत में है मगर हमारे भारत में सिर्फ चार प्रतिशत फ्रेश वाटर है और पानी हमको हर चीज के लिए चाहिए जैसे हम एक सेल फोन लेते हैं तो सेल फोन में बनाने के लिए ढाई हजार लीटर पानी जाता है एक टी शर्ट में नौ सौ लीटर पानी जाता है एक किलो गेहूं बनाने के लिए नौ सौ लीटर पानी जाता है तो पानी हर चीज में हमको चाहिए सिर्फ हमको पीने के लिए या सफाई के लिए नहीं चाहिए हर प्रोडक्ट जो हम यूज करते हैं सत्तर प्रतिशत पानी जाता है एग्रीकल्चर में तो अगर हमारा पानी का शॉर्टेज होगा तो हमारा फूड का भी शॉर्टेज होगा बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम कैसे पानी को बचाए जल बचाए कल बचाएं इसीलिए बहुत जरूरी है कि हम लो फ्लो फिक्सर और सैनिटरी वेयर लगाएंगे तो 50 प्रतिशत पानी हम सेव कर सकते हैं और वो 50 प्रतिशत पानी को हमको ट्रीट करने की जरूरत नहीं है केमिकल डालने की के जरूरत नहीं है दूसरी चीज जितना पानी हम यूज करते हैं हमको वो पानी को वापस ट्रीट करके रिसाइकिल करना चाहिए उसके अप्रोप्रिएट यूज करना चाहिए तीसरी चीज़ है कि हमको रेन वाटर हमको बारिश का पानी बारिश इतनी आती है लेकिन वो हम ना बारिश का पानी स्टोर करते हैं ना हम ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करते हैं जिसको हम एक्वाफर्स बोलते हैं हमको ग्राउंड वाटर रिचार्ज करना चाहिए क्योंकि हम हमको 70 प्रतिशत पानी देश में ग्राउंड वाटर से ही आता है और चौथी चीज बहुत इम्पोर्टेंट है कि हमको शावर जब हम लेते हैं तो छोटा शावर लीजिए शावर के नीचे गाइए मत अब मोहम्मद रफी या लता मंगेशकर नहीं है फ्लश में आप कचरा मत फेंकिए फ्लश आपका एस्ट्रे नहीं है सिगरेट मट फेंको और चार चार बारी उसको फ्लश करो जल बचाओ कल बचाओ जल नहीं तो कल